मंकी ऑन अ स्ट्रिंग। इस कॉन्सेप्ट पे बेस्ड प्रॉब्लम में अक्सर मैंने नोटिस किया है कि स्टूडेंट्स का फंडामेंटल क्लियर नहीं होता है, और इसका मेजर रीजन ये है कि मंकी का जो मोशन है स्ट्रिंग पे वो विजुअलाइज नहीं हो पाता है। बट आज के बाद ऐसा नहीं होगा। हम लोग इस वीडियो में एक ऐसा ही प्रॉब्लम डिस्कस करने जा रहे हैं जिसमें दो डिफरेंट मंकीज हैं ऑन टू डिफरेंट स्ट्रिंग्स। तो आइए समझते हैं कि प्रॉब्लम का सेटअप क्या है और इसको अप्रोच करने का सही तरीका क्या है। आपके सामने डायग्राम है, आप देख सकते हो यहाँ पे दो पुली है, दोनों ही मासलेस पुली है। इस पुली के दोनों तरफ स्ट्रिंग है